ये देखिए दोस्तों, एक ऐसा खांसी है दोस्तों, आपने कभी ऐसा यार खांसी इनके तो किया बहुत है? खांसी आ रही, चलो एक दवाई ले आया। बहुत खांसी आ रही भैया। अरे कहाँ चला गया हो? है कि उस सीढ़ी पे चला जाता है और अरे अगली फिर बार गायब। वो नीचे गिर जाता है। जब पकड़ने गया अरे तो भैया छत पे चला मैं गया ऊपर। दोस्तों, और जब छत पे जाकर वो पकड़ने की कोशिश करता तो वहाँ पे अरे भैया फिर खतरे खटिया। घर पे आ जाता। और रुक जाओ कि खांसी है क्या, कम बंदा ही कर रहे हैं। उसके बाद जा रहे हैं घर, डॉक्टर को बुलाएंगे, हैं वह करिए जो